मम्मी का कॉल आए तो ये रिंगटोन, लड़िया भी तेरे नाल प्यार माए। और गर्लफ्रेंड का कॉल आए तो ये रिंगटोन। अब आप अलग अलग नंबर के लिए अलग अलग रिंगटोन लगा सकते हो, जिससे आपको पता चल जाएगा कि किसका कॉल आ रहा है। कैसे करना है भाई को फॉलो कर लो, पूरी प्रोसेस अच्छे से बताता हूँ। अपने फोन डायलर में जाओ और कॉन्टैक्ट पर क्लिक करो। अब किसी भी कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट कर लो और डिफॉल्ट रिंगटोन पर क्लिक करके कोई भी अपनी पसंद का गाना लगा लो। तो आप भी ट्राई करो और सारे दोस्तों को भी शेयर कर देना।